आपको इस तरीके का चटकेदार नाश्ता बनाना है तो ये वीडियो जरूर देखिएगा। फिर एक बर्तन में 1 कप सूजी, आधा कप दही, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर एक जार के अंदर हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक और भीगे हुए चना दाल डालकर पीस लेना है। इसके अंदर हल्दी, नमक और बारीक कटा हुआ प्याज डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। सूजी के अंदर बेकिंग सोडा डालकर मिक्स करना है। कटोरी के अंदर सूजी को फैला लेना है। फिर चना दाल के बेटर को फैलाकर सूजी के बेटर से कवर कर लेना है। कढ़ाई के अंदर स्टीम कर लेना है और बड़े आसानी से ये कटोरी से बाहर हो जाता है। वीडियो पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और गर्मा गर्म चटनी के साथ सर्व कीजिएगा।